क्या तुमने सोचा कुछ लोग सोते समय खर्राटे क्यों लेते हैं? चलो आइए जानते हैं। होता ऐसा है कि हवा हमारे मुंह और नाक से होकर गले में पहुंचती है और विंड पाइप के थ्रू छाती में पहुंचती है। जब हम लोग जाग रहे होते हैं तो हमारे बॉडी की हर एक मसल एक्टिव होती है, और जब हम लोग सो रहे होते हैं तो हमारी बॉडी की हर एक मसल रिलैक्स हो जाती है। इसलिए गले की भी मसल रिलैक्स होगी तो फिर गले की मसल सिकुड़ जाएगी, और जब हम सांस लेंगे तो प्रेशर के मारे वह वाइब्रेट करेगी, और फिर क्या,